हेलो डियर स्टूडेंट्स, हम पढ़ रहे थे कार्डियोवैस्कुलर सिस्टम। ठीक है, जिसमें हमने पढ़ लिया था हार्ट क्या होता है, हार्ट्स में कितनी लेयर्स होती है। ठीक है, हार्ट में कितने वॉल्स होते हैं, इन सब के बारे में हमने पढ़ लिया था। ठीक है, और कंडक्टिंग सिस्टम क्या होता है उसके बारे में हमने पढ़ लिया था। कंडक्टिंग सिस्टम के कंपोनेंट्स आपको पता है, एसए नोड, एवी नोड, बंडल ऑफ हीज एंड पुरकिंजे फाइबर्स। ये सारे क्या होते हैं, जो कंडक्टिंग सिस्टम होते हैं उसके कंपोनेंट होते हैं। ठीक है, तो कार्डियक साइकिल क्या होता है, अब हम उसके बारे में पढ़ेंगे। तो कार्डियक साइकिल जो होता है वो क्या होता है कि हार्ट जो रहता है उसमें जो साइकिल चलता है, मतलब ब्लड जो मूव करता है आर्ट्रियम से या वेंट्रिकल में, वेंट्रिकल से फिर गया एओर्टा में या पल्मोनरी आर्टरीज में, तो उसकी हम बात करेंगे कि कार्डियक साइकिल में ब्लड कहाँ जा रहा है और क्या उसको बोलते हैं। ठीक है, तो हार्ट जो होता है बीट करता है, मतलब पंप करता है, तब क्या होता है, हार्ट बीट कर रहा है। ठीक है, तो उसको क्या बोलते हैं, कॉन्ट्रैक्ट होना और रिलैक्स होना। तो हार्ट जो बीट करता है तो हर एक मिनट में हार्ट क्या होता है 60 to 80 टाइम बीट करता है। मतलब इसको क्या बोलते हैं, हार्ट की जो नॉर्मल हार्ट बीट होती है उसको क्या बोलते हैं 60 to 80 बीट पर मिनट। हर एक मिनट में 60 to 80 टाइम जो होता है हार्ट क्या करता है, बीट करता है। ठीक है, उसके बाद जब हर एक हार्ट बीट जो रहती है, मतलब कार्डियक साइकिल जो चल रही है, हर एक कार्डियक साइकिल जो होती है उसमें क्या होता है, हार्ट जो होता है रिलैक्स होता है और कॉन्ट्रैक्ट होता है। ठीक है, तो कॉन्ट्रैक्शन और रिलैक्सेशन की जो प्रोसेस होती है उसमें क्या होता है, जो कॉन्ट्रैक्शन होता है, कॉन्ट्रैक्शन को क्या बोलते हैं सिस्टोल, और जो रिलैक्सेशन होता है उसको क्या बोलते हैं डायस्टोल। मतलब कॉन्ट्रैक्ट होना मतलब सिकुड़ना। ठीक है, जो आर्ट्रियम होता है वो क्या होगा, आर्ट्रियम जो वेंट्रिकल जो होगा वो क्या होता है सिकुड़ेगा या कॉन्ट्रैक्ट होगा, तो उसको क्या बोलेंगे सिस्टोल। लेकिन जब हार्ट रिलैक्स हो जाएगा, मतलब वो फ्री हो जाएगा पूरी तरह से, तो उसको क्या बोलेंगे डायस्टोल। ठीक है, फिर हम स्टेजेस की बात करेंगे। तो कार्डियक साइकिल की जो स्टेज होती है वो कितने टाइम में कंप्लीट होती है, तो 0.8 सेकेंड में एक साइकिल कंप्लीट होती है। ठीक है, फिर बात करेंगे कि स्टेजेस क्या क्या होती है। तो जो कार्डियक साइकिल होती है उसमें अलग अलग स्टेजेस होती है, जैसे आर्ट्रियल सिस्टोल, वेंट्रिकुलर सिस्टोल एंड कंप्लीट कार्डियक डायस्टोल। ठीक है, अब आर्ट्रियल सिस्टोल की हम बात करें तो आर्ट्रियल सिस्टोल होता क्या है, जब एट्रियम जो रहता है वो क्या होता है कॉन्ट्रैक्ट होता है, और क्या होता है एट्रियम के कॉन्ट्रैक्ट होने के बाद जो ब्लड आता है, सबसे पहले क्या होता है, ब्लड जो होता है एट्रियम में कलेक्ट होता है। अब एट्रियम में कलेक्ट होने के बाद क्या होता है, जब एट्रियम और दोनों एट्रियम में क्या होता है ब्लड साथ में इकट्ठा होता है। इकट्ठा होने के बाद क्या होता है, जब एसए नोड जो होता है जब वो क्या करते हैं इम्पल्स को जनरेट करता है, तब क्या होता है इम्पल्स एसए नोड से जनरेट होने के बाद क्या होते हैं एवी नोड तक जाते हैं। उसके बाद क्या होता है, जो एवी नोड होता है उसमें इम्पल्स जनरेट होने के बाद क्या होता है, जो कॉन्ट्रैक्शन रहता है एट्रियम का, मतलब बहुत ज़्यादा कॉन्ट्रैक्ट हो जाता है वो, उसमें प्रेशर बहुत ज़्यादा बन जाता है। उसकी वजह से क्या होता है, जो अपने एवी वॉल्व्स होते हैं वो ओपन हो जाते हैं। ठीक है, ट्राइकस्पिड वॉल्व और बाइकस्पिड वॉल्व जो है वो ओपन हो जाते हैं, जिसकी वजह से क्या होता है, जो ब्लड है पूरा कहाँ चला जाता है वेंट्रिकल्स में। तो जो एट्रियल सिस्टोल होता है वो जो प्रोसेस होती है वो कितने सेकेंड की होती है, 0.1 सेकेंड की। ठीक है, अब नेक्स्ट हम बात करेंगे कि वेंट्रिकुलर सिस्टोल। वेंट्रिकुलर सिस्टोल क्या होता है, जब एवी वॉल्व्स के ओपन होने के बाद ब्लड क्या हुआ वेंट्रिकुलर्स में आ गया, तो वेंट्रिकल में आने के बाद क्या हुआ, जो मायोकार्डियम मसल्स होती है वेंट्रिकल्स के आसपास वो क्या होती है वापस कॉन्ट्रैक्ट, वो हेल्प करती है पुरकिंजे फाइबर के थ्रू इम्पल्सेस, एवी वॉल्व्स के थ्रू इम्पल्स आए बंडल ऑफ हीज में, बंडल ऑफ हीज से आए पुरकिंजे फाइबर्स में। ठीक है, तो उसकी वजह से क्या होता है कि जो वेंट्रिकल होता है वो सिस्टोल हो कॉन्ट्रैक्ट हो जाता है। और ये जो प्रोसेस होती है उससे क्या होता है, जो ब्लड है वेंट्रिकल जो होता है कॉन्ट्रैक्ट हुआ, जिसकी वजह से क्या हुआ ब्लड एओर्टा में और पल्मोनरी आर्टरी में गया। ठीक है, तो इस प्रोसेस को क्या बोलते हैं वेंट्रिकुलर सिस्टोल। मतलब वेंट्रिकल जो है कॉन्ट्रैक्ट हुआ और जिसकी वजह से जो भी ब्लड था वहाँ पर प्रेजेंट वो सब क्या हो गया आर्टरीज में और एओर्टा में चला गया, पल्मोनरी आर्टरीज और एओर्टा में चला गया वेंट्रिकल्स के कॉन्ट्रैक्ट होने पर। ठीक है, अब ये जो प्रोसेस होती है वो क्या होती है 0.3 सेकेंड की। ठीक है, नेक्स्ट हम बात करेंगे कि कंप्लीट कार्डियक डायस्टोल। कंप्लीट कार्डियक डायस्टोल की अगर हम बात करेंगे तो क्या होता है कि जो
एट्रियम और वेंट्रिकल क्या हुआ, पूरी तरह से रिलैक्स हो गए, तो उसको क्या बोलेंगे, ये जो प्रोसेस होती है वो 0.4 सेकेंड की होती है, ठीक है। तो जिसको क्या बोलते हैं, रिलैक्सेशन द एट्रियम एंड वेंट्रिकल। तो वेंट्रिकल और एट्रियम क्या हुआ, पूरी तरह से खाली हो गए, पूरी तरह से रिलैक्स हो गए। और जब ये रिलैक्स होते हैं तब क्या होता है, जो हार्ट होता है वो पूरी वापस से फील होने, ब्लड को फील करने के लिए क्या करता है, एनर्जी गेन कर लेता है, ठीक है। तो इस प्रोसेस को क्या बोल रहे हैं, कंप्लीट कार्डियक डायस्टोल, ठीक है, जो कितने सेकंड की होती है, 0.4 सेकंड की। तो ऐसे करके हमने पूरी प्रोसेस देख ली, जिसमें 0.1 सेकंड का रहता है हमारा आर्ट्रियल सिस्टोल, 0.3 सेकंड का रहता है हमारा वेंट्रिकुलर सिस्टोल, और कंप्लीट कार्डियक डायस्टोल जो रहता है वो 0.4 सेकंड का रहता है, ठीक है। इसी तरह पूरी प्रोसेस जो है 0.8 सेकेंड की होती है। नेक्स्ट हम पढ़ेंगे कि हार्ट साउंड, ठीक है। तो जब ये हार्ट साउंड क्या होते हैं, तो हार्ट साउंड जो होते हैं वो 4 टाइप के होते हैं, ठीक है। तो हर एक हार्ट साउंड जो होता है वो करस्पॉन्ड होता है, मतलब दोनों साउंड एक टाइम नहीं बजते हैं। हार्ट साउंड जो होते हैं अलग अलग टाइम पे बजते हैं, मतलब एक टाइम पर सिर्फ एक हार्ट साउंड ही आवाज़ करेगा, ठीक है, एक हार्ट साउंड की ही साउंड सुनाई देगी, ठीक है। अब फर्स्ट हार्ट साउंड जो होते हैं, फर्स्ट 2 साउंड जो रहेंगे वो क्या होते हैं, इजीली डिस्टिंग्विश किए जा सकते हैं या नॉर्मल कंडीशन में सुने जा सकते हैं स्टेथोस्कोप की हेल्प से, जो होते हैं लब और डब, ठीक है। लेकिन जो नेक्स्ट 2 साउंड रहते हैं वो क्या होते हैं, कुछ पैथोलॉजिकल कंडीशन में देखने को मिलते हैं, इसलिए हम वो स्टेथोस्कोप की हेल्प से नॉर्मल कंडीशन में नहीं सुन सकते हैं, ठीक है। फिर हम बात करेंगे कि फर्स्ट हार्ट साउंड जो रहता है, जो लब फर्स्ट हार्ट साउंड जो होता है वो क्या होता है, किस वजह से होता है, तो एट्रियो और वेंट्रिकुलर वॉल्व जो होते हैं, जब एट्रियम से ब्लड वेंट्रिकल्स में जाता है तब क्या होता है, एवी वॉल्व्स ओपन होते हैं, ठीक है। तो वो जो एवी वॉल्व्स ओपन हो रहे हैं तब हार्ट साउंड आता है फर्स्ट वाला लब, ठीक है। एवी वॉल्व्स के ओपन होने की वजह से क्या होता है, एवी वॉल्व जब क्लोज होते हैं, जब ब्लड वो एट्रियम से वेंट्रिकल में जाता है, और वेंट्रिकल में जाने के बाद क्या होता है, जब वो वापस वॉल्व्स क्लोज होते हैं तब फर्स्ट हार्ट साउंड आता है, जिसको बोलते हैं लब, ठीक है, जो होता है लब, ठीक है। अब फिर नेक्स्ट हार्ट साउंड की अगर हम बात करें तो क्या होता है डब, जो किसकी वजह से आता है, जब एओर्टा में और पल्मोनरी वॉल्व्स ओपन होते हैं, एओर्टिक वॉल्व और पल्मोनरी वॉल्व जो ओपन होने के बाद क्लोज हो जाते हैं, जब ब्लड पूरा क्या होता है, वेंट्रिकल से फ्री हो जाता है और एओर्टा में और पल्मोनरी आर्टरीज में चला जाता है, तब जब एओर्टिक वॉल्व और पल्मोनरी वॉल्व क्लोज होते हैं तब साउंड आता है हमारा डब, ठीक है। ये होता है हमारा हार्ट साउंड। लब और डब होते हैं, जिसमें फर्स्ट हार्ट साउंड जो होता है, मतलब फर्स्ट 2 हार्ट साउंड जो उनको इजीली डिस्टिंग्विश किया जा सकता है। फर्स्ट हार्ट साउंड जो होता है वो होता है लब, जो कि एवी वॉल्व्स के ओपन होने की वजह से एवी वॉल्व के क्लोज होने की वजह से होता है। और सेकेंड हार्ट साउंड जो होता है डब, जो कि एओर्टिक वॉल्व और पल्मोनरी वॉल्व के क्लोज होने की वजह से आता है, ठीक है। ये हमारा कंप्लीट होता है कार्डियक साइकिल और हार्ट साउंड। नेक्स्ट हम पढ़ेंगे कि इलेक्ट्रिकल चेंजेस क्या होते हैं जब हार्ट में, ठीक है। थैंक यू।